क्या आपके भी मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है तो क्या करें? आप सर्च कर रहे हैं, क्या आप भी सोच रहे हैं और सर्च भी कर रहे हैं कि साउंड प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करें, वो भी घर बैठे फ्री में? तो आप यदि इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो आपकी प्रॉब्लम 101% सही हो जाएगी। अगर आप हमारी ये वीडियो उसी फ़ोन से देख रहे हैं जिसमें आवाज़ नहीं आ रही है तो आप मेरी आवाज़ को भी नहीं सुन पा रहे होंगे। अगर आप दूसरे फ़ोन से देख रहे होंगे तो सुन पा रहे होंगे। ठीक है, तो आप बस हम जो बताएं वो आप करते जाइए अपने फ़ोन में और आपकी प्रॉब्लम 1% नहीं 110% सही हो जाएगी। सबसे पहले आपको देखो क्या करना है। सबसे पहले आप यहाँ पे इस तरीके से नोटिफिकेशन को नीचे की तरफ खींचेंगे। आपको सबसे पहले ये चेक करना है आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन में यहाँ ब्लूटूथ ऑन तो नहीं है। देखो कभी क्या होता है कि यहाँ पे आपका ब्लूटूथ जो होता है वो कनेक्ट हो जाता है, तब भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ को बंद कर देना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है। ठीक है, दूसरा काम क्या करना है, इसी में आपको एक ऑप्शन और देखने के लिए मिल जाता है जो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। इसी में दो ऑप्शन और होते हैं, एक होता है डू नॉट डिस्टर्ब, एक होता है लिंक टू विंडो, या फिर यहाँ पे होगा कास्ट करके। ठीक है, यानी कि आप अपनी स्क्रीन को कास्ट कर रहे होंगे स्मार्ट टीवी पे, वो भी ऑप्शन यहाँ पे कभी कभी ऑन हो जाता है। तो उस ऑप्शन को आपको क्या करना है, वहाँ से बंद कर देना है। ठीक है, यहाँ से बंद कर देना है। डू नॉट डिस्टर्ब तो आपको बंद करना ही करना है। ठीक है, इस तरीके से ये आपको सबसे पहला करना है। दूसरा काम आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग में जाना है। ठीक है, फ़ोन की सेटिंग में जब आप आएंगे तो यहाँ साउंड एंड वाइब्रेशन में आना है। ठीक है, सेम सेटिंग होती है सभी फ़ोनों के अंदर। यहाँ पे आपको साउंड को सिलेक्ट करके रखना है। यहाँ पे आपको रिंग देखनी है। ठीक है, सही है। सिस्टम साउंड देखना है, ये भी सही है। इस तरीके से ये देख सकते हैं, सारी चीज़ें सही हैं। यहाँ पे आप वॉल्यूम पे टच करेंगे तो वॉल्यूम आपको सभी फुल कर देने हैं। ठीक है, इस तरीके से जैसे मैंने कर दिया है। ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पे आप अपने वॉल्यूम को और बूस्ट करना चाहते हैं, मीडिया वॉल्यूम लिमिट, इसे आप बढ़ा भी सकते हैं यहाँ से। ठीक है, इस पर क्लिक करके और भी बढ़ा सकते हैं। ठीक है, लेकिन मैं कहूँगा ना बढ़ाइए क्योंकि स्पीकर ख़राब हो जाते हैं। ये आप करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, इनमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से आप बैक चले आइए। ये आपको दो सेटिंग सबसे पहले करनी है। तीसरी सेटिंग क्या है कि आप अपने फ़ोन का जो पावर बटन होता है उसे आप दबाएंगे। यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को सबसे पहले रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट करेंगे, उसके बाद आपके फ़ोन में आवाज़ आ जाएगी। ये 3 सेटिंग करने के बाद सही हो जाएगा आपका फ़ोन। देखो फिर भी ना हो किसी कारणवश तो आपको सेटिंग में जाना है फिर से, और वहाँ पे आपको सर्च करना है रीसेट। क्या करना है, रीसेट। मैं फ़ोन रीसेट नहीं करवा रहा हूँ, ऑल सेटिंग। ठीक है, यहाँ ऑल सेटिंग डालेंगे या फिर डालेंगे रीसेट केबल, तो वहाँ पे ब्लूटूथ नेटवर्क इस तरीके से सेटिंग खुल जाती हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे अपनी सेटिंग को रीसेट कर देना है। इससे डाटा डिलीट नहीं होता है। ठीक है, जिसमें ब्लूटूथ हो उसे भी जरूर रीसेट कीजिए। ये तीनों सेटिंग आप रीसेट कर दीजिए, चारों। ठीक है, इससे डाटा डिलीट नहीं होता है। अब यहाँ पे आपको नेक्स्ट अपने किसी न किसी ब्राउज़र को खोल लेना है। ठीक है, उसमें आपको डालना है फिक्स माई स्पीकर। इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो भी प्रॉब्लम होगी वेबसाइट पे क्लिक करके यहाँ पे सही कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, इस तरीके से बहुत तेज़ साउंड आएगा। ठीक है, स्पीकर में जो भी डस्ट होगी, गंदगी होगी, वो बाहर निकल जाएगी। आपको ये ध्यान रखना है, कवर हटा के करना है। ठीक है, कवर हटा के आपकी प्रॉब्लम 101% इसी से सही हो जाएगी। ठीक है, देखो फिर भी प्रॉब्लम आए तो आप अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कीजिए और हमें कमेंट करके बताइए प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुई है कि नहीं हुई है। जय हिंद।